हेलो दोस्तों। जब भी हम छत के पंखे को स्टार्ट करते हैं तो वो खटखट की आवाज़ करता है, या फिर चलते चलते वो जाम हो जाता है और खटखट करने लगता है, आवाज़ आने लगती है उसमें से और जाम हो जाता है। तो आज हम देखेंगे किस कारण से होता है। तो चलिए इसको जल्दी से हम खोल लेते हैं। सबसे पहले इसके ये स्क्रू खोल लेते हैं। 3 पेज होते हैं इसमें। स्क्रू ड्राइवर की मदद से ये आसानी से खुल जाता है। ये देखिए खुल गया है ये। इसमें 2 बेरिंग लगी होती हैं, एक ऊपर और एक नीचे। ये जो ऊपर की आप बेरिंग देख रहे हैं ये थोड़ा स्लो कर रही है, तो खराबी है ये मान के चलिए। और जिसमें ये बेरिंग लगी हुई है जिस रॉड में, वो रॉड कटने के कारण भी ये खटखट करने लगता है, जिससे हमें सीट भरवाना पड़ता है। और ये पीछे का हिस्सा है इसका, इसकी बेरिंग तो बिल्कुल जाम है। ये दोनों बेरिंग अगर हम बदल देंगे, पीछे वाली और आगे वाली, तो ये प्रॉब्लम अपनी ठीक हो जाएगी। वीडियो अच्छा लगा